अल्हम्दुलिल्लाह ये आज मशीन लगा दी है और ये देखिए कपड़े धुल चुके हैं, अब ड्राई करने बाकी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। आज जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि कपड़े वॉश हो रहे हैं, कपड़े वॉश हो करेंगे फिर उनको ड्रायर कर दूंगा इंशाल्लाह। और अपने कपड़े भी ये देखें, ये मैंने प्रेस करके मैंने रख दिए हैं। थोड़ी देर के बाद जब फ्री हो जाऊंगा फिर गुस्ल करके कपड़े पहन लूँगा इंशाल्लाह। तो रात को मेरे गले में थोड़ा सा पेन था, उसकी वजह से टेम्परेचर भी है, गिलोय भी पिए मैंने, उसमें तुलसी के पत्ते डाल के थोड़ा सा बेहतर महसूस कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और डेली पीनी चाहिए गिलोय, क्योंकि गिलोय से आप फिट रहते हैं, इम्यून सिस्टम आपका अच्छा रहता है। और बस अभी ये काम हो जाए उसके बाद फिर नहा के कपड़े पहनता हूँ। ये देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये अम्मी जान मलाई इकट्ठी करती रही हैं। ये कितना बड़ा बाउल है और इसका बनाएंगे जी मक्खन, ये गाय की मलाई है। और एक बाउल ये इकट्ठा किया हुआ है अम्मी जान ने, ये देखें माशाल्लाह। इनका बनेगा मक्खन और घर का होगा, खालिस होगा, सेहत के लिए भी बहुत मुफीद है। अभी मक्खन बनाएंगे फिर मैं आपको बताऊंगा। अभी थकावट काफ़ी हुई है तो मैंने क्या अपने लिए चाय बना लूँ। ये देखें चाय बना ली है, चाय पीते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। टेम्परेचर की वजह से काफ़ी ज़्यादा कमज़ोरी है और काम करने को भी दिल नहीं कर रहा। अल्लाह पाक से दे, और जितने भी मुसलमान बहन भाई बीमार हैं अल्लाह पाक उनको भी सेहत दे। आज भी सनी डे है और धूप सख्त है। अभी ये गर्मी का आखिरी महीना है, इसके बाद मौसम बेहतर हो जाएगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी, कपड़े सारे वॉश हो चुके हैं, ड्राई करके मैंने हैंग कर दिए सारे। और अल्लाह का शुक्र है, ये पर्दे भी देखें, इसको ड्राई करके ये लगा भी दिया है। पंखा लगा रहेगा, खुश्क हो जाएगा क्योंकि गर्मी है। और अभी नहा चुका हूँ, कपड़े भी पहन लिए साफ़ सुथरे। और अभी ज़ोर की नमाज़ का टाइम है, ये देखें टाइम हो गया 1:15 अज़ान होगी, 1:30 बजे जमात है। जाते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं जी, और अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि जिसने हिम्मत दी, तौफीक दी, अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी, ये साथ साथ अम्मी मक्खन भी बना रही, मैंने क्या आपको दिखा दूँ। माशाल्लाह येलो कलर का बनता है, ये प्योर गाय का है। मक्खन तैयार हो चुका है और अभी ये बाउल रहता है बड़ा वाला माशाल्लाह। अभी ये छोटे बाउल का बन रहा है, ये बड़ा रहता है अभी। और ये लस्सी भी तैयार होती जा रही है, साथ साथ मीठी लस्सी होती है, बहुत टेस्टी होती है। इसको नमाज़ पढ़ के आते हैं और इसको फिर पीते हैं इंशाअल्लाह। ये देखें माशाअल्लाह। ये देखें जी, हमारे घर के पास ही जो घर बन रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, ठीक है जी, अल्लाह से दे, बहुत शुक्रिया। अभी ये इसकी क्या कहते हैं बरान डाल दिए। और ये देखें ये टैंकी भी बना रहे हैं नीचे, वाटर टैंक माशाल्लाह। इसके साइड में मटेरियल भरा जाएगा कंक्रीट। ये देखें माशाल्लाह, ये बेहतरीन बना रहे हैं भाई। ये खाना खा रहे हैं, अभी जाते हैं जी नमाज़ पढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये नमाज़ पढ़ के आ चुका हूँ। ये देखें ये कपड़े मैंने हैंग कर दिए थे, अभी नमाज़ पढ़ के आया हूँ। अम्मी मक्खन बनाने में मसरूफ़ हैं और अंदर चलते हैं। अभी थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, फिर लस्सी तैयार हो जाएगी, फिर वो पियेंगे इंशाअल्लाह। ये देखें जी, लस्सी तो मैं डाल के ले आई हूँ। अम्मी जान कह रही थी अभी थोड़ी सी और निकलने दो, बनने दो। मैंने कहा जी मुझसे तो सब्र नहीं होता। ये देखें माशाल्लाह मक्खन ऊपर आया हुआ इसकी भी। अभी पीते हैं, माशाल्लाह बेहतरीन टेस्ट है, टेस्ट भी बेहतरीन है और मीठी है बग़ैर चीनी के अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें आज पर्दे भी मैंने वॉश कर दिए हैं। तो अम्मी जान कह रही थी फ़िलहाल यही लगा दें, क्योंकि अभी तो गर्मी है, जब सर्दी आएगी तो फिर
विंटर के लगा देंगे। मैंने कहा चलें ठीक है, हालांकि और पतले पड़े हुए हैं, विंटर के पड़े हुए हैं। तो रमी जान कहती है वाइट अच्छा लग रहा है, तो मैंने कहा चलें ठीक है। ये अब ड्राई हुआ है, खुश भी हो गए। दूसरे कमरे को भी मैंने इसी तरह ही लटका दिया। अभी अम्मी जान ने रोटी बना दी है जी, और ऊपर मैंने रखा है मक्खन, साथ में मीठी लस्सी है और सालन है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें जी, ये रोटी के ऊपर मक्खन रखा हुआ है, ये सालन है और ये मीठी लस्सी, इसके ऊपर भी मक्खन देखें। और ये मक्खन माशाल्लाह खाते हैं जी, और अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि जिसने इतनी अच्छी नेमतें हमें दी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। ये देखिए, कभी आपको दिखाता हूँ उसके साथ लगा के। ये बड़ा नवाला लिया, ये देखें माशाल्लाह। बेहतरीन टेस्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ इस बाउल में। अल्लाह के बंदे वीडियो बनाना। ये अम्मी जान ने इतना सही है बना है जी, देखें ये मक्खन बना है। मैं भी आपको दिखाता हूँ, ये देखें माशाल्लाह। आज दिन के साथ ये देखें जी, ये अम्मी जान ने आज मक्खन बनाया, अभी आपको दिखाया भी था। और दिन में इसी के साथ खाना खाया है, रोटी के ऊपर लगा कर सालन के साथ, बड़ा मज़ा आया। आज ही बना और ये फ्रेश, इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त है। और ये बनी है जी लस्सी बनी है, ये देखें ये पूरी देश की भरी हुई है। और इस बाउल में भी है, ये मैंने पिया हुआ भी है थोड़ा सा। आज के बड़े टेम्परेचर भी था, तो अम्मी ने मना कर दिया कि आप ना पिए, गला भी ख़राब है, लेकिन फिर भी नहीं रहने होता बंदे से। ये देखें ये लस्सी निकली, इसको भी थोड़ा सा भी गिलास में डाल के पीता हूँ। ये अपनी लिए लस्सी का गिलास बना लिया जी, इसमें डाल दिए। और अभी मैं इसमें डालता हूँ थोड़ी सी शुगर डालता हूँ, थोड़ा सा मीठा करके पीता हूँ, क्योंकि गले में पेन है, लेकिन दिल नहीं चाहता छोड़ने का। अभी 7:20 हुए हैं जी, तो 8 बजे तक नमाज़ होगी इशा की, तो फिर नमाज़ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अभी आज टेम्परेचर ही है, तो आप सब लोग दुआ कीजिएगा कि अल्लाह मुझे सेहत दे, और भी जितने मुसलमान बहन भाई हैं हमारे, आप उनको भी सेहत दे। और ये था जी आज का व्लॉग। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।